बाइक राइड की सबसे मजेदार बात जानते हो क्या है? चिल करने के लिए आपको किसी की परमिशन लेने की जरूरत नहीं पड़ती। जहां अच्छा लगे वहां बाइक लगा दो। तो अभी मैं एक हाईवे पे हूँ और यहाँ से सनसेट बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। बैक कैमरा करके आप लोगों को दिखाते हैं। ये जो व्यू है, क्या बात इसकी। ये समय यही रुक जाए तो क्या कहना, पर समय को किसने रोका है। रात हो चुकी है, गंदी ठंड है, मनाली पहुँचना है, पूरी तरह से मेरे लग चुके हैं भाई। देखो क्या होता है आज, पर हाँ व्यू बहुत खूबसूरत है, मैं नहीं निकल पा रहा हूँ उसके आगे। अब हमें मनाली भी पहुंचना है तो बिना रुके 3 घंटे की राइड कंप्लीट करते हैं और आप फंसते हैं इस दलदल में। और नज़ारे बहुत अच्छे हैं पर हालत खराब हो चुकी, मेरी भी और मेरे धन्नों की भी। भाई जान सकती है यार, रात में ड्राइव करना इज वेरी स्कैरी भाई। और विद द रोड्स, जो रोड्स हैं इधर मनाली मंडी वगैरह जगह पे, धर्मशाला से मंडी के राउट में दिखाता हूँ मैं। ये देखो बाइक की हालत देखो, ये शूज की हालत देखो भाई। पूरी तरह से जो लगना होता है ना भाई, हर एंगल से जोड़े लगना, तो पूरी तरह से अपने लग चुके हैं। पर व्यू अच्छा है, पर अपनी फट भी रही है। अभी तो थोड़ा रोशनी मुझे दिखा है तो मैं थोड़ा रुका हूँ, नहीं तो मेरी फट रही थी, मैं नहीं रुक रहा था। अभी को रोशनी मिली है तो मैं जाके रुका हूँ। बस यही कहना चाहता था यार कि रात में ड्राइव नहीं करना, मोस्टली नॉर्थ रीजन, वेरी स्कैरी। तो अभी मैं पुरानी मंडी पहुंच चुका हूं और थोड़ा इधर का व्यू थोड़ा अच्छा लग रहा था मुझे। अभी हम यहाँ पे थोड़ा चिल करेंगे। हमारे धन्नों को भी चिल करने की जरूरत है क्योंकि इंजन बहुत गर्म हो चुका है उसका। रात के बज रहे हैं 2 और अभी मंडी हमें पहुंचना है मनाली, जो कि यहाँ से 100 किलोमीटर है। पर अच्छी बात यह है कि रास्ता एकदम सीधा सीधा है, बस नदी के किनारे किनारे हमें चलते जाना है। पर बुरी बात यह है कि ठंड बहुत बढ़ चुकी है। अभी -2 डिग्री टेम्परेचर हो चुका है, शरीर को थोड़ी गर्मी की जरूरत है। और अच्छी बात एक और है ये कि आगे ही एक गैरेज है, वहाँ पे किसी ने मशाल जला रखी है, तो शरीर को थोड़ा हम गर्म करेंगे और फिर निकल पड़ेंगे दोबारा अपनी धन्नों को चालू करके मनाली की ओर। कुल्लू आइस, तो कुल्लू रात में ऐसा दिखता है, दिखाई दिया मैंने आप लोगों को। तो बहुत खूबसूरत दिख रहा है। मेरी तो हालत ख़राब है ठंड से, एकदम पूरी तरह से पूरी हालत ख़राब है। हाँ भाई, भाई पूरी तरह से लग गया भाई। हाँ भाई, दोनों भाई मिले भाई आज। आज मचाएंगे भाई। तो दोस्तों देखो आज कौन आया मेरे साथ। 3 बच्चों दोस्त बनारस के मिल गए मुझे मेरे। अभी हम लोग कहाँ पे भाई, मनाली पे हैं और कल ढेर सारी बकचोदी होगी, बहुत सारी बकचोदी होंगी भाई भर भर के। तो बस भाई आज तो पूरे लग गए भाई, 3:30 बज गए हैं भाई। यार कुछ कर रहे हैं ना भाई, क्या भाव क्या कर रहे हैं भाई, बॉडी हमारा आज का सफर यहाँ मनाली पे खत्म होता है। मिलते हैं आपसे अगले ब्लॉग के लिए, तब तक के लिए हर हर शंभू।